निसान पेट्रोल 2013 मॉडल है। इसका कॉमन फेलियर है, ये स्टार्ट नहीं हो रहा है। ये निसान का जो कॉमन फेलियर है आज हम आपको बताएंगे और रिपेयर करके दिखाएंगे। ये कभी सालब मारता है, कभी सालब नहीं उठाता है, कभी कभार सालब उठाता है। अभी इसको देखते हैं इसका क्या प्रॉब्लम है। इसका जो गियर लीवर है वो भी शिफ्ट नहीं हो रहा है। अच्छा भी है, इसका गियर लीवर भी शिफ्ट नहीं हो रहा है और इंजन स्टार्ट भी नहीं हो रहा है। इसका प्रॉब्लम ब्रेक स्विच का अंदर आता है। इसका बहुत ज़्यादा जो फेलर आता है ब्रेक स्विच में आता है। अभी देखो स्विच ऑन हो गया, ब्रेक को पकड़ा लेकिन ना गियर शिफ्ट, लीवर शिफ्ट हो रहा है, एक जगह में जाम है और ना गाड़ी स्टार्ट हो रहा है। तो इसका ब्रेक स्विच का प्रॉब्लम है। अभी लोकेशन बताएंगे और खोलेंगे कि इसके अंदर कैसा रिपेयर होता है इसको। देखो बिल्कुल इसमें ब्रेक प्रेस करके कोई एक्शन नहीं है, तो इसका ब्रेक स्विच का प्रॉब्लम है, लगता है ब्रेक स्विच का मिस्टेक है। अब इसको कैसे चेक करते हैं कि ये ब्रेक स्विच का प्रॉब्लम है। दूसरा है जो बैक लाइट है ब्रेक स्विच के, वो चेक करना चाहिए इस टाइम। अगर ब्रेक लाइट ऑन हो रहा है तो ब्रेक स्विच सही है, अगर ब्रेक लाइट ऑन नहीं हो रहा है तो ब्रेक स्विच का मसला है। बहुत आसानी से चेक किया जाता है। हमें वो ब्रेक पकड़ रहा है और लेकिन कोई लाइट नहीं आ रहा है, ब्रेक का कोई सिग्नल नहीं है। तो अभी हम इसको खोलेंगे, लोकेशन बताएंगे स्विच का कि इसको कैसे रिपेयर करेंगे। ये नीचे से ऊपर की तरफ जो स्विच है 4 वायर का, वो ब्रेक स्विच है। इसमें 2 स्विच लगे हुए हैं, जिसमें 4 पिन आते हैं, वो ब्रेक स्विच का स्विच है ब्रेक का। इसके ऊपर जो लगा हुआ है वो स्विच है, ये नहीं है, ये 2 पिन का है। ये क्रूज कंट्रोल के लिए यूज़ होता है। ये क्रूज कंट्रोल का है, ये 2 वायर का स्विच है, ये नहीं है। इसके ऊपर जो आता है वो स्विच है। ये 4 पिन वाला है, उसके ऊपर लगा होता है। अभी ये कंपनी में अवेलेबल नहीं है, स्टॉक नहीं है, टोयोटा निसान शोरूम में नहीं है। इसको खोल के बनाते हैं। इसमें जो 2 पिन वाला आता है ये क्रूज कंट्रोल के साथ उसका रिलेशनशिप होता है। ये 4 पिन का जो स्विच है ये ब्रेक स्विच है। हम इसको खोल के बनाएंगे।
یہ سوئچ کے کارن گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہا ہے۔ یہ سوئچ ہے، لیکن کھولنے سے پہلے نوٹ کرے کہ اس کے اوپر مارک کرے تو اب وہ آسانی رہے گی۔ یہ آسانی سے اوپر کر کے اس کو صاف کریں گے۔ اس میں بالکل بلیک آیا ہوا ہے، بلیک سپارک کی وجہ سے۔ ایمری پیپر کے ذریعے اس کو کلین کریں گے اچھے طریقے سے اور واپس فکس کریں گے۔ یہ بالکل پرفیکٹ کام کرے گا۔ اس کو کلین کیا، اب اس کو ری انسٹال کریں گے۔ یہ بن چکا ہے، اس کے اوپر جو میں نے مارک لگایا تھا اس کے حساب سے یہ سیدھا مارک بس یہ بن گیا ہے۔ ابھی گاڑی سٹارٹ ہو جائے گا، ابھی آپ کو دکھائیں گے سٹارٹ کر کے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ انفارمیٹو ویڈیو ہے، کیونکہ یہ سب نسان الٹیما نیا ماڈل جتنا بھی گاڑی ہے یہ سوئچ کا فالٹ آتا ہے۔ ٹچ گاڑی جو ہے اگر سٹارٹ نہیں ہو رہا ہے تو سب سے پہلے سوئچ کو چیک کرنا چاہیے، اور بہت آسانی سے کھل جاتا ہے۔ یہ ہمیں سوئچ آن کر دیا، ابھی یہ دیکھو گیئر شفٹ کام کرنا شروع کر دیا، ابھی شفٹ ہو رہا ہے۔ ابھی گاڑی سٹارٹ کریں گے۔